यहाँ रख दे रहे हैं, इसकी वजह से रूखा रहेगा ना। जलाओ, आग लगाओ सर। बाबू नहीं सर एक माचिस की तीलीम से आप आग नहीं लगा रहे हैं। उधर कोने में रखिए थोड़ा। 50-50 किलो में डंबल कैसे उठाएंगे फिर? हवा चल रही, जली नहीं रही। हवा यार नहीं जलेगा, तुम भाई ऐसे ही काट दो, हमारे पास